आपको कभी भी जंगल में हाथी दिखे तो आपने शांत रहना है, क्योंकि जो जंगल में ज़्यादा डर रहता है एलिफेंट से रहता है। तो आप लोग कोई आवाज़ नहीं करेंगे, आराम से वीडियो बनाइए, प्यार से देखिए एलिफेंट को कितना मस्त होके आ रहा है हमारी साइड को। ये देखिए हेड ऑन। सोनू बैक करना है तो बैक कर लेना।